बाड़े में मौजूद है। काफ़ी जानवर है यहाँ पर उठकर काफ़ी जानवर है। ये बाड़ा है, मस्कन से बहुत आगे जाकर एक बाड़ा है। यहाँ पर मस्जिद की तरफ गायें वगैरह यहाँ पर है। तो ये गाय आई हुई है इधर सारी। अच्छी गाय है, हाथ नहीं मारना भाई। बहुत सारी गाय हैं। अरे मैं आपको दिखाऊं कितनी गायें हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ। अबे ऊपर काफ़ी जानवर हैं यहाँ पर, बहुत जानवर हैं। रिजवान आ गया। इधर ये गाय के पाँव बनाए जा रहे हैं। पाँव बना रहे हैं गाय के। पूछता हूँ किससे क्या कर रहे हैं भाई। जैसा मैं बोलता, मिशन कराची में जो है वो गाय था, मिशन गाय। तो शुरू में तो भाई 3 गायें दिखनी थी। अब यहाँ आगे बाड़े में आए हैं तो बहुत सारी गायें, बहुत सारी। ये भी अच्छी है, छोटी भी हैं, बड़ी भी हैं, रीजनेबल है सारी। छोटी भी हैं, बड़ी भी हैं, कोई लिमिट नहीं है। ये बड़ी बैठी हुई है, छोटी इधर खड़ी हुई है, बड़ी ये रही, बड़ी ये सारी बड़ी हैं। ये खूबसूरत चीज़ है, वाइट हॉर्न्स। ये और ये इसका में खाली जोड़ी हो गई। माशाल्लाह। ये होता है जिसको चोट लगे तो इसको फर्स्ट एड दे रहे हैं। पाँव में चोट लगे आगे बैठ जाना, पाँव मारेगा बस वो खाली तुम नहीं छोड़े बकाया पाँव नहीं लगते। खूबसूरत पाँव का ब्रेक दर्द में बेचारी बहुत है। नहीं वो गाड़ी का ब्रेक कैसे रखते हैं? 27 से ऊपर है। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा ये भाई ये बकरे भी हैं इस बाड़े में, बकरे भी हैं। 27 से स्टार्ट है। और बड़े से बड़ा कितने का है? ये और बकरे भी हैं इधर, और बकरे भी हैं साजी के। तो इनको मैंने वैसे बोल दिया है कि रेट सही बताएंगा। तो साजी बताएं सबसे सस्ता कौन सा है? सस्ते वो लाइए ये है। ये कितने के हैं? ये वाला कितने का है? वाला कितने का साजी? अच्छा सस्ते भी हैं इनके पास। अब आ सकते हैं देखने के लिए। बहुत सस्ते बकरे हैं, 20 से स्टार्ट है, 50 तक के भी सारे सस्ते हैं। सबर ऐदा की मांग रहे हो साजी? ऐदा की मांग रहे हो?
वीडियो ना बना दो, मामा छा जाएगा यूट्यूब पर। यही बकरे हैं अभी। और इसको बड़ी पॉज क्यों की हुई है? पॉज लिए कैमरे में खोल के करो। मैं तो नहीं है, वो है ना, या नहीं है। वो नहीं दिख रहा है, वो नहीं दिख रहा है, खाली खड़ा हो गया। वो है ना, उसके मारो, वो है ना। अच्छे हैं माशाल्लाह। एक नींद देती हूँ, क्या कर रहा है? वीडियो चेंज कर, वीडियो चेंज कर। इसको लंबा होता है, ऐसा सही है। लंबा ये दिखा नहीं, आगे बनाया वीडियो बना भी नहीं आता। उसको उधर बना लो, ऊपर वहाँ चढ़ गया। वो कहाँ चढ़ा हुआ है? वहाँ जाके मैं रुक तो जाओ आप यार। देख मैं यूट्यूबर हूँ मैं भी। काम ले गए तेरी तेरी मेरे भाई बना दे बात दो मेरा बनाओ। ये बैठा है, ये बैठा है, ये बड़ा जानवर है। पर एक खड़ा हो जाए ना यार, साले खड़ा करो यार। पाला हुआ जो भी है खड़ा तो करो, देखे तो सही वीडियो खूबसूरत है। अभी कुछ हुआ था सीन चेक करें, किसी को लगे तो कहाँ जाएगा बंदा बेचारा। नहीं भाई बहुत महंगा है। सारी गायें भाई, बहुत सारी गायें भी है। खुराक चल रही है इनकी भाई, सब लगी हुई हैं। ऐसे हमारे घर में घर के सामने दूर दूर तक गायें हैं भाई, जितने देखनी है देख लो। यहाँ देखो भाई हर जगह गायें। मैं इस तन्हाई के ऊपर खड़ा हुआ दिखाता हूँ आपको। तो देखोगे इधर भी शुरू हो गई भाई लड़ाई। लड़ाई चल रही है अभी।
कुछ सिनेमैटिक शॉट बनाऊंगा, फिर व्लॉग ख़त्म करूंगा। शुक्रिया सबका बहुत देखने के लिए। ये अपना बाड़े का व्लॉग है। मसलन से थोड़ा सा आगे जाएं तो गली में मुड़ के ये बाड़ा है। इसकी मैं और वो इन्फॉर्मेशन बता दूंगा जिन लोगों को देखने हैं। मुझे सिनेमैटिक शॉट लेने हैं बस।